दे वो पानी डाल तब पियानो आसमान। तो गाइस देखो मेरे साथ नए नए कांड होते रहते। तो गाइस लाइट तो है नहीं और आने की चांसेस भी नहीं लग रही है। जिस हे गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं वंदना कौर आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल वंदना कौर ब्लॉग्स में स्वागत करती हूँ। होप आप सभी लोग बढ़िया होंगे और अपने घरों में मौज ले रहे होंगे। तो गाइस देखो एक प्यारी सी सुबह की शुरुआत हो चुकी है और देखिए कितना प्यारा नज़ारा है। और आज आसमान में एक भी बादल नहीं है और बहुत ही प्यारी धूप खिली हुई है। तो गाइज अभी है मॉर्निंग का टाइम और आज मैं जल्दी ही नहा गई हूँ और हमारा नाश्ता हो चुका है तैयार। मम्मी और दादी नाश्ता कर रहे हैं। तो अब मैं आपसे मिलती हूँ सीधे नाश्ते के बाद और उसके बाद देखते हैं कि आज का क्या प्लान है। तो गाइज हमारा नाश्ता हो चुका है। दादी और मम्मी ने रखा है मेरे लिए कुछ सरप्राइज। तो लेट्स सी क्या है वो सरप्राइज। 1 2 3 बूम टना। तो ये रहा गाइज मेरा सरप्राइज और आप लोगों को भी ये सरप्राइज घर में हर रोज मिलता होगा। दिन में 2-2 3-3 बार तो मिलता ही होगा। तो चलो अब हम इस सरप्राइज को एंजॉय करते हैं और इसके बाद जाते हैं घास काटने के लिए, क्योंकि मम्मी बोल रही है घास खत्म हो चुका है। हम कल भी घास लेने गए थे क्योंकि कल मेरे पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो अभी भी हो रहा है लेकिन अभी कल से बहुत ज़्यादा आराम है। तो हम जाते हैं अभी, मतलब मैं धोती हूँ अभी बर्तन, इसके बाद जाएंगे हम घास के लिए। तो आपको मिलते हैं थोड़ी देर में। तो आज देखो मम्मी मेरे से पहले आ गई थी घास काटने के लिए और मम्मी ने 3 पोए काट दिए हैं। मैं जब मम्मी आई मैं उस टाइम पे बर्तन धो रही थी। तो देखो यहाँ नीचे पे ये रही देखो हड्डी किसी जानवर की, एक ये है एक यहाँ पे। अब ये पुरानी हो चुकी है लेकिन जब ये नई रहती है, मतलब जिस टाइम पे गाय मरती है उसके बाद जब उसका मांस पिघल जाता है और ये हड्डी नई नई रहती है यानी कि कच्ची रहती है, तो उस टाइम पे इस पर हमारे यहाँ पे बोलते हैं कि छाँव हो ही रहती है। मतलब अगर हम इस हड्डी पे टच हो गए तो हमें गौत और पानी से नहाना पड़ता है। और चलो टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए मैं भी करती हूँ घास काटना स्टार्ट। तब जब जल्दी काटेंगे तब हम जल्दी घर जाएंगे। और धूप देखो कितनी तेज़ पड़ रही है। तो गाइस देखो मेरे साथ नए नए कांड होते रहते हैं। ये देखो ये घास का ये कितना अंदर जा रखा है। मैं ये निकालता, अरे यार जिससे टूटे ना। मैं मम्मी के पास आई, इस मम्मी ने और बढ़ा दिया उसका काम। टूटने से वो आई पिड़ा क्यों का नहीं था। है ये देखो ये इतना बड़ा गया था अंदर। ये मेरी चमड़ी भी निकाल दी है साथ में। यहाँ पे था ये, कभी ये वाली ये यहाँ से कटता है, कभी इसके अंदर काटा जाता है, कभी यहाँ पे जाता है। क्या होगा गाइस मेरा। हमारा भारा लग चुका है, थोड़ा सा रह रखा है लगने के लिए। और ये मम्मी ने अपने लिए बना रखी हैं लकड़ियाँ। तो अब इसको लेके जाते हैं और अब हम आपसे मिलेंगे सीधे टाइम में। तो गाइस मैं पहुंच चुकी हूँ घर में और मैंने अपना भारा कुछ इस तरीके से फेंका है यहाँ पे। और पीछे मौसम देखिए बड़ा मस्त ज़बरदस्त, पूरी धूप खिली हुई है। बादल आज फिर से बादल आने लगे हैं। देखो वहाँ सामने से भी एक छोटा सा बादल आ रहा है और यहाँ से भी देखो छोटे बादल आ रहे हैं। और यहाँ के वासियों को देखो क्या मौज कर रहे हैं लाली। और यहाँ पे इनका एक नया मेंबर जुड़ चुका है जो इस अंधेरे में दिख रहा है। हाँ थोड़ा हाय कालू, हाय कालू, हे कालू, बाय लालू। तो यहाँ पे है मेरा फ़ोन और यहाँ पे आ रखा है टुन्ना और ज्योति का फ़ोन जो कि टुन्ना ने काट दिया है। और अब यहाँ पे बस ज्योति रह रखी है। तो गाइस जो हमारी बिल्ली है वो है ब्याने के लिए, यानी कि वो प्रेग्नेंट थी तो शायद वो आज ब्याह जाएगी, इसलिए वो देखो वहाँ जा रखी है। अभी तक यहाँ पे बैठी हुई थी, मम्मी बोल रहे हैं। तो आपको जल्दी ही एक नई खुशखबरी सुनने को मिलेगी। देखो कैसे देख रही है वहाँ से, जा सो जा। तो गाइस चलो अब चलते हैं घर पे और देखते हैं घर पे क्या क्या काम है। तो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। गाइस अभी हो रही है हमारी लंच की तैयारी। ये दाल मेरी उबल चुकी है, इसके बाद इसको करेंगे फ्राई और फिर बनाएंगे भात।
और अभी मौसम की अपडेट है, वो छोटा सा बादल इतना बड़ा हो चुका है और इधर के बादल तो कुछ ऐसे हो चुके हैं। और आज हमारे घर पे आई है, देखो ले कावली, और ये किसी ने इस पे पेंट लगा रखा है। का आ ले आए, पता नहीं ये रेत के कट्टे में क्या ढूंढ रही है। सीआईडी बनी हुई है ये। आए ले ले कावली। तो गाइस ये मेरा धनिया कट चुका है और ये मेरी दाल तैयार है और इसमें जाएगा मेरा ये हरा हरा धनिया। तो ये भात भी मेरा बस बनने वाला है। तो ये देखो इतना। तो गाइस देखिए मौसम पूरा बदल चुका है और ये देखो, और यहाँ नीचे देख सकते हो आप, बारिश के बारीक बारीक बूंदें निकली हुई हैं। और ये हमने कपड़े धोए हैं, ये अभी सूखे भी नहीं है, इनका पानी भी नहीं दिख रहा है उतने में यहाँ बारिश लगी। इसको देखो भूख लगी। ये देखो बादल, मौसम। तो गाइस अभी हो चुकी है शाम और अभी आसमान पूरे काले बादलों से भर चुका है और आसमान में आवाज़ भी हो रही है। तो जिस टाइम पे मैंने बोला कि बारिश आ रही है उस टाइम पे बारिश आई, लेकिन थोड़ी देर बाद धूप भी लगी और अभी मौसम फिर से ऐसा हो गया है, पूरे आसमान में काले बादल छाए हुए हैं देखो। और आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी आपको, लेकिन व्यू सामने का काफ़ी मस्त लग रहा है। और इसको देखो, ये बेचारी जितना खाए उतना कम, इतना मोटा पेट लेके घूम रही है। तो गाइस मेरे को लग रही है अभी भूख, तो मैं पोहा बना रही हूँ और इसके साथ साथ आज मैं पोहे में प्याज की जगह डालूंगी ये सरसों के बीज, जिसको हमारे यहाँ पे बोलते हैं घरिया। तो अब आपसे मिलते हैं सीधे। तो गाइस मैं टीवी देखने के लिए आई तो मैंने देखा कि यहाँ पे मम्मी देख रही है मोगली और अभी खा रही है पोहा। तो आज मम्मी का छल पूजा, तो जिस कारण मम्मी अब 3 दिन तक कहीं जा नहीं सकती है, बेचारी दुख की मारी। तो चलो हम भी मोगली देखते देखते खाते हैं अपना पोहा टड़ा। तो गाइस एक बार फिर से मौसम बदल गया है और अभी पूरा मौसम काली की जगह पे लाल हुआ पड़ा है, ये देखो। ये देखिए गाइस, और आसमान में बिजली भी चमक रही है, आवाज़ भी हो रही है। इधर नीचे काला है, ऊपर लाल है, और मतलब यहाँ पे भी पूरा लाल सा हुआ पड़ा है। इतना मस्त जबरदस्त लग रहा है ना। आवाज़ सुन लो गाइस, और काफ़ी तेज तेज बारिश की बूंदें भी गिर रही हैं। ओ आपने लाइन देखी होगी यहाँ से पड़ती हुई, लगता है काफी तेज बारिश आने वाली है। आवाज सुन लो, इस साइड आवाज आ रही है। तो गाइस बिजली चमकने से और आसमान में आवाज होने के कारण यहाँ लाइट भी चली गई है और अभी वो फिर से यहाँ पे बिजली चमकी बहुत तेज। तो मेरे को लग रहा है इधर साइड से देखो, उधर मतलब वो ऊपर उधर साइड से काफ़ी तेज बारिश आने स्टार्ट हो गई है और आसमान में आवाज़ भी उधर ही साइड से हो रही है, सुन लो। तो अभी बारिश की बूंदें देखो काफ़ी तेज गिरने लगी हैं। और हमारी आग जली हुई है वहाँ पे, वो भी बुझ जाएगी अभी। तो मैं तो चलती हूँ फिलहाल अंदर। अंदर तो है नहीं लाइट, तो वीडियो नहीं बना पाऊँगी मैं अंदर में। तो अब जब लाइट आएगी आपसे सीधे उसी टाइम पे मुलाकात होगी। तो गाइस जिस हिसाब से आसमान में आवाज़ हो रही है और बिजली चमक रही है और बारिश की इतनी मोटी मोटी बूंदें गिर रही हैं, उस हिसाब से तो लगता है कि मतलब काफ़ी तेज़ और मोटी बारिश आने वाली है। तो अभी भी आसमान में बिजली चमक रही है, तो देखते हैं कितनी मोटी बारिश आती है। देखना है क्या है गाइस, आपके यहाँ भी आई रही होगी बारिश। उधर साइड देखो काले बादल आए हुए हैं, इधर ऊपर लाल बादल आए हुए हैं। और ये वाली चिड़िया, जो ये चिड़िया भी उड़ रही थी ना, चिड़िया उड़ती है तो मतलब लोगों का कहना होता है कि उस टाइम पे बारिश आती है। तो जो ये वाली चिड़िया रहती है, ये मतलब जो सर्ग बोलते हैं हमारे यहाँ पे, जो ये आसमान है, तो
सर को बोलती है कि हमें पानी प्यास लग गई है, हमें पानी दो, क्योंकि ये जो चिड़िया रहती है ये नीचे ज़मीन का पानी नहीं पीती है, शायद ये सीधे जो आसमान से पानी गिरता है वो वाला पानी पीती है। तो इस चिड़िया को आप कई बार आसमान में घूमते हुए देखते होंगे जिस टाइम पे बारिश लगना स्टार्ट होती है। गाइस लाइट तो है नहीं, तो फ्लैश जला के काम चला रही हूँ मैं। चल दादी, तो जो मैं चिड़िया के बारे में बता रही थी तो उसके बारे में दादी कुछ बता रही थी, तो दादी चल बता। औरत wanneer giondente giondente we wanneer pain ni pila bal bitar wana ke bandina bal bin pain mor ata we wala ki sarkul di tawadin we sara porun we bal patil ma ata wadin wano sarkul di pain अच्छा बल दो जन्म पड़े परार पड़ जो मा तो we sarkul di pain wadin तब वो जब सर्कुल दे दी वो पानी लिया तब पियान वासमा यहाँ तो लगा पानी नहीं पियान वाला। हाँ, तो दादी का कहना था कि एक औरत थी जो कि मतलब बैल जोतते हैं ना खेतों में, तो उसने उनको पानी नहीं पिलाया तो वो बैल मर गया। तो जो वो चिड़िया रहती है उस पर उस बैल का जो मतलब वो बैल की आत्मा रहती है वो उस चिड़िया पे पड़ी। तो तब से वो चिड़िया मतलब जब भी उसको पानी प्यास लगती है तो वो आसमान में घूमते हुए मतलब ऐसे मतलब जो वर्ड दादी ने बोला सर्कुल दीदी पैंट पैंट हाँ पाण मतलब कि पानी मांग रही है वो आसमान से सर। सो गाइस लाइट तो है नहीं और आने की चांसेस भी नहीं लग रही है जिस हिसाब से। ये देखिए ये बारिश आ रही है, फिर पीछे का व्यू देख सकते हैं आप, पूरा रेड रेड हो गया है। तो बारिश भी बहुत तेज होने वाली क्या है, हो ही रही है। तो जो हमारी सोलर लाइट है अभी वो जली हुई है, तो उसकी जो लाइट है वो मेरे मुंह पे पड़ रही है, उस वजह से थोड़ा बहुत मेरा मुंह दिख रहा है। और मेरी दादी गई थी आज पूजा में गांव में, नीचे जो टुन्ना और अंजलि हैं उनके घर में पूजा थी, तो मेरी दादी वहाँ गई हुई थी, अभी आ रही है। और मेरा फ़ोन पता नहीं क्यों ब्लर मार रहा है। तो गाइज़ आज की इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं और आपसे मिलेंगे हम दूसरी वीडियो में। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो गाइज़ हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।